हेलो फूड लवर्स, मैं हूँ कविता। मेरे कुकिंग चैनल कविता की रसोई में आप सबका फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए मिक्स वेजिटेबल पनीर भुर्जी की रेसिपी लेके आई हूँ। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बहुत ही झटपट बन जाता है। आप इसे लंच या डिनर या टिफिन के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। और अगर आपको ये मिक्स वेजिटेबल पनीर भुर्जी की रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल कविता की रसोई को सब्सक्राइब कीजिए और उसके साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। अब मिक्स वेजिटेबल पनीर भुर्जी बनाने के लिए हम चलेंगे किचन की ओर। मिक्स वेजिटेबल पनीर भुर्जी बनाने के लिए मैंने गैस पे पैन पहले से ही रख दिया है गर्म होने के लिए। पैन हमारा गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर में 1 से 1.5 चम्मच के करीब ऑयल ऐड करूंगी और ऑयल को अच्छा सा हम गर्म होने देते हैं। तेल गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हम 1 टेबल स्पून के करीब जीरा ऐड करेंगे। जीरा को हम तेल में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जीरा हमारा चटकने लगा है और 1/2 टेबल स्पून के करीब मैं इसमें कस्तूरी मेथी ऐड करूंगी। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा हमारे मिक्स वेजिटेबल पनीर भुर्जी का। इसे भी हम तेल में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस का फ्लेम अभी मैंने स्लो करके रखा हुआ है। मैंने ये एक रेड चिली को मैं इस तरीके से तोड़ के ऐड करूंगी। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे। अब इसके अंदर एक कटी हुई हरी मिर्च हम ऐड करेंगे और एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ ऑनियन। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऑनियन भी हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसी समय हम इसमें 1 टेबल स्पून के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। आप चाहे तो बारीक चॉप किया हुआ गार्लिक और जिंजर भी ऐड कर सकते हैं और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करके इसे हम मीडियम फ्लेम पे कुछ सेकंड के लिए पका लेंगे कि लहसुन और अदरक का जो हमने पेस्ट डाला है उसका कच्चापन जो है वो निकल जाए। अब ऑनियन और जिंजर गार्लिक पेस्ट भी हो चुका है। अब इसके अंदर हम कुछ वेजिटेबल ऐड करेंगे। तो वेजिटेबल में मैंने एक मीडियम साइज का कैरेट लिया था, उसे इस तरीके से कट कर लिया है। वेजिटेबल आप अपने पसंद के अनुसार इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और 6 से 7 मैंने फ्रेंच बीन्स लिए थे, उसे भी मैंने इस तरीके से बारीक कट कर लिया है। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और 1 बड़ा चम्मच के करीब मैंने ये स्वीट कॉर्न लिया हुआ है। इसे मैंने बॉईल नहीं किया हुआ है। इन सारी सब्जियों को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसे कवर करके मैं 1.5 से 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख दूंगी कि ये सब्जियां थोड़ी सी पक जाए। फिर उसके बाद इसके अंदर हम और वेजिटेबल ऐड करेंगे। 2 मिनट हो चुके, ढक्कन को हम हटा लेंगे और सब्जियों को एक बार हम फिर से चला लेंगे। ये मैंने 2 बड़े चम्मच के करीब ग्रीन पीस लिया हुआ है। ये फ्रोजन ग्रीन पीस है, इसे मैं ऐड कर दूंगी। और मैंने ये एक मीडियम साइज का कैप्सिकम लिया है, ग्रीन कैप्सिकम, इसे भी मैं ऐड कर दूंगी। आप अपने पसंद के अनुसार इसके अंदर वेजिटेबल ऐड करें। कॉलीफ्लावर भी इसके अंदर आप ऐड कर सकते हैं। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे फिर से कवर करके हम 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे कि सारी वेजिटेबल जो है अच्छे से कुक हो जाए। जब तक हमारी सब्जियां कुक हो रही है तब तक हम इस पनीर को क्रम्बल कर लेते हैं। मैंने ये 200 ग्राम के करीब पनीर लिया हुआ है। पनीर को हम इस तरीके से तोड़ के क्रम्बल करेंगे। अब मैंने पनीर को अच्छे से क्रम्बल कर लिया है, आप देख सकते हैं। और 2 से 3 मिनट हो भी चुके हैं। ढक्कन को हम हटा लेंगे और वेजिटेबल को हम एक बार अच्छे से चला लेंगे। अब इसके अंदर हम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। 1/2 टेबल स्पून के करीब हल्दी, 1/2 टेबल स्पून के करीब रेड चिली पाउडर, 1/2 टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर और 1/2 टेबल स्पून के करीब गरम मसाला। अब इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। इसके अंदर मैं 2 मीडियम साइज के कटे हुए टमाटो ऐड करूंगी और अपने स्वाद के अनुसार नमक
इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब नमक भी अच्छे से मिक्स हो चुका है सारे वेजिटेबल में। अब इसे फिर से कवर करके हम 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख देंगे कि हमारे जो टमाटर है वो अच्छे से पक जाए। ढक्कन को हम हटा लेंगे और सब्जियों को एक बार फिर से हम चला लेंगे। अब हमारे जो टमाटर है वो भी अच्छे से पक चुके हैं और हमारी सब्जियां भी अच्छे से पक चुकी है। इसे मैंने एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया हुआ है। अंदर में एक ऐसा इंग्रेडिएंट ऐड करूंगी जिससे हमारी सब्जी का टेस्ट जो है बहुत ही ज़्यादा बढ़ के आएगा। मैंने ये 1.5 चम्मच के करीब शेजवान सॉस लिया है। इसे ऐड करने से सब्जी का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हमारा जो शेजवान सॉस है वो भी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसके अंदर हम फाइनली क्रम्बल किया हुआ पनीर ऐड करेंगे, क्योंकि आज हम मिक्स वेजिटेबल पनीर भुर्जी बना रहे हैं। आप अपने पसंद के अनुसार पनीर की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे वेजिटेबल में। अब पनीर भी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे हम 1 मिनट तक ऐसे ही भूनेंगे। अब इसे मैंने मीडियम फ्लेम पे 1 मिनट तक भूना हुआ है। अब इसके अंदर हम फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और हरा धनिया को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हरा धनिया भी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। अब हमारा मिक्स वेजिटेबल पनीर भुर्जी बनके रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल कविता की रसोई को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, गुड बाय।